कविता भारती। आप देख रहे हैं खबरें न्यूज़ 24। आइए देखते हैं इस वक्त की बड़ी खबर। बरौत में ओवरब्रिज पर गाड़ियों के आवागमन के समय ज्वाइंटिंग पर तेजी से आवाज आने से लोग भयभीत। पूर्व में इसी तरह ओवरब्रिज का ज्वाइंटिंग का मलबा टूटकर चलती कार पर गिरने से हुई थी क्षतिग्रस्त, कई लोग हुए थे घायल। बरौत प्रयागराज हंडिया तहसील अंतर्गत बरौत कस्बा के नेशनल हाईवे के ओवरब्रिज पर गाड़ियों के आवागमन के समय कई जगहों पर तेजी से आवाज आने से लोगों में टूटकर गिरने का भय बना हुआ है। स्थानीय लोगों ने बताया कि इसके पूर्व में इसी तरह बरौत कस्बा में ओवरब्रिज के ज्वाइंटिंग का मलबा टूटकर चलती कार पर गिर गया था, जिसके कारण क्षतिग्रस्त हो गई थी, जबकि चालक भी घायल हो गया था। वहीं मलबा गिरने से कई राहगीर भी चोटिल हो गए थे। इन दिनों गंभीर समस्या से जिम्मेदारों को कई बार अवगत कराया गया कि इसके बावजूद भी जिम्मेदार किसी हादसे का इंतजार कर रहे हैं। बताया जाता है कि हंडिया तहसील अंतर्गत बरौत कस्बा के नेशनल हाईवे के ओवरब्रिज पर गाड़ियों के आवागमन के समय कई जगह से तेजी से आवाज आ रहा है, जिससे पूर्व की घटना याद कर भयभीत हैं। वहीं शिकायत के बावजूद हाईवे के जिम्मेदारों के कान में जूं तक नहीं रेंग रहा है। उन्हें किसी बड़े हादसे का इंतजार है। जहां कस्बा वासी महेश पांडे सहित दर्जनों लोगों ने बताया कि ओवरब्रिज पिलर नंबर 37 के ऊपर गाड़ियों के आवागमन के समय कई महीनों से तेजी से आवाज आ रहा है, जिससे लोगों की रात में नींद हराम हो गया है। वहीं स्थानीय लोगों ने मामले की जानकारी नेशनल हाईवे के जिम्मेदार अधिकारियों को कई बार अवगत कराया है। इसके बावजूद भी आज तक इस पर कोई कदम नहीं उठाया जा रहा है। वहीं जिम्मेदारों को किसी बड़ी घटना का इंतजार है। अगर समय रहते ओवरब्रिज को सुधारा नहीं गया तो कभी भी किसी अनहोनी से इनकारा नहीं जा सकता। इस संबंध में नेशनल हाईवे के प्रोजेक्ट मैनेजर से चरण सिंह ने बात किया तो उन्होंने कहा कि मामले को गंभीरता से लेते हुए जल्द ही समस्या को दूर कराया जाएगा। प्रयागराज से अमरजीत बिंद की खास रिपोर्ट। अब आपका मेरा नाम मनीष पांडे है। यहाँ पर पिलर नंबर ओवरब्रिज पर 37 पर क्या समस्या है? ये समस्या सर हम लोग का रात में एकदम सोने में डिस्टर्ब हो जा रहा है एकदम यहाँ पर। और रात को समझिए हमारे बुजुर्ग हैं ये, इनके तो बेचारे रात सोते ही नहीं हैं, तो इतना खट ऐसा डर माहौल लगा रहा था कि कहीं ये गिर न जाए। अभी माहौल में ये चल रहा है अभी। तो आपने अवगत कराया है? हाँ सर, कराया हुआ अवगत। अच्छा। तो उन्होंने क्या बताया? उन्होंने कहा कि हो जाएगा, मगर कोई इसका रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है सर। कितने दिन से समस्या बना हुआ है? सर अभी ये कम से अभी 4 महीने, अभी करीब 6-7 महीना हो गया। इससे पहले रास्ता ये बन रहा था, ये बना था, मगर इसका मतलब मसला इसका हल नहीं हुआ इसका। और वापस कंडीशन में वही है अभी जमी है। तो आप जो है यहीं के रहने वाले हैं?